हाँ दोस्तों, हमारा अब नया टॉपिक है हार्ट साउंड। हार्ट साउंड के बारे में हम लोग समझ लें। जब हार्ट साउंड एक्चुअली क्या होता है, वाल्व के बंद होने की आवाज़ जो होती है वो कहलाती है हार्ट साउंड। हार्ट साउंड जनरली जो है दो टाइप की होती है। हमारे दो क्लासिकल साउंड्स हैं, एक तो फर्स्ट साउंड और सेकंड साउंड। फर्स्ट साउंड में जो आवाज़ आती है उसको बोलते हैं लब, जहाँ पर आपको रिप्रेजेंट किया हुआ है LUBB। और डब साउंड होती है उसको बोलते हैं हम लोग सेकंड साउंड। ये दो साउंड ऐसी होती हैं जिनको हम लोग स्टेथोस्कोप से सुन सकते हैं। इसके अलावा दो साउंड और भी होती हैं, थर्ड और फोर्थ साउंड, जो केवल हम लोग ECG के द्वारा ही इसको मेजर कर सकते हैं। अब आते हैं हम लोग क्लासिकल साउंड्स की बात कर लें, फर्स्ट साउंड और सेकंड साउंड। जो साउंड्स होती हैं इसको लब और डब को किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। देखिए आप लोगों ने, देखिए मैंने इसको ब्लैक कलर से रिप्रेजेंट किया है और इसका जो साइज है लब का वो थोड़ा सा बड़ा है और डब का साइज थोड़ा सा छोटा है, क्योंकि जो लब साउंड होती है थोड़ी सी डीप होती है और थोड़ा सा शैलो होती है, और थोड़ी सी लॉन्ग है इसका ड्यूरेशन। और जो डब साउंड है उसका साइज थोड़ा छोटा है, क्योंकि ये जो साउंड होती है छोटी होती है और लेकिन शार्प होती है थोड़ी सी। हम लोग देख सकते हैं इसको, पहले हमको सुनाई देती है फर्स्ट साउंड, उसके बाद होती है सेकंड साउंड, और इन सेकंड साउंड के बाद फिर जो वेंट्रिकल डायस्टोल दिखाया गया है इसका मतलब होता है पॉज, मतलब वो रिलैक्सेशन का फेज है। फर्स्ट साउंड, फिर सेकंड साउंड, फर्स्ट साउंड, फिर सेकंड साउंड, फिर पॉज, फिर उसके बाद फर्स्ट साउंड, फिर सेकंड साउंड। इस तरह से प्रक्रिया चलती रहती है बराबर। हम लोग बात कर लेते हैं फर्स्ट साउंड की। फर्स्ट साउंड का जो ड्यूरेशन होता है वो होता है 0.1 से 0.1417 सेकेंड। फर्स्ट साउंड जो होती है वो जब हमारे AV वाल्व, ये वाल्व आप देख रहे हैं, ये वाल्व जब वाल्व बंद हो जाते हैं, एक्चुअली में क्या होता है, जब वाल्व खुलने में तो आवाज़ नहीं आती है, वाल्व बंद होने में आवाज़ आती है। तो AV वाल्व जब बंद हो जाते हैं तो हमारी आती है फर्स्ट साउंड। और फर्स्ट साउंड कब आएगी, जब AV वाल्व बंद होंगे। बंद होने का मतलब है जब ब्लड हमारा वेंट्रिकल्स में आ जाएगा, वेंट्रिकल्स में कॉन्ट्रैक्शन होगा, और कॉन्ट्रैक्शन होने के कारण हमारे ये वाले वाल्व दूसरे वाले खुले होंगे और ये वाले वाल्व AV वाल्व जो है बंद हो जाएंगे, तभी हमारे आएगी फर्स्ट साउंड। इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है वेंट्रिकुलर सिस्टोल। वेंट्रिकुलर सिस्टोल मतलब होता है जब वेंट्रिकल्स में कॉन्ट्रैक्शन होता है तब ये वाले वाल्व बंद होते हैं और हमारे सेमिनल वाल्व ओपन हो जाते हैं। अब आते हैं लोग सेकंड साउंड। सेकंड साउंड कब आती है, जब हमारे ये दोनों वाल्व, सेमिनल वाल्व, जब सेमिनल वाल्व हमारे जब दोनों क्लोज हो जाते हैं तब हमको सुनाई देती है सेकंड साउंड, जिसको हम लोग डब से रिप्रेजेंट करते हैं। और सेकंड साउंड का जो ड्यूरेशन होता है 0.1 से 0.14 सेकेंड, 0.14 सेकेंड। और ये जो आवाज आती है हम लोगों को जब सेमिनल वाल्व हमारे क्लोज हो जाते हैं। जो थर्ड और फोर्थ साउंड है, ये हमारी जो अदर साउंड्स हैं, थर्ड एंड फोर्थ साउंड, ये हम लोगों को ग्राफिकल रिकॉर्ड्स में सुनाई देती हैं। थर्ड साउंड हमारी जब होती है जब हमारे AV वाल्व, एक्टिव वेंट्रिकुलर वाल्व जब हमारे खुल जाते हैं, व्हेन AV वाल्व ओपन। AV वाल्व ओपन होने पर प्लस जो है जब इसमें कॉन्ट्रैक्शन होता है आपके एट्रियम में, तब AV वाल्व खुल जाते हैं। उस समय की जो आवाज़ होती है वो कहलाती है हमारी थर्ड साउंड। अब आते हैं हम लोग फोर्थ साउंड पर। फोर्थ साउंड को हम लोग जो है एट्रियल साउंड के नाम से भी जानते हैं। एक्चुअली क्या है, ये जो एट्रियल साउंड है और फोर्थ साउंड है, जब इसमें कॉन्ट्रैक्शन होता है, ब्लड हमारा SPC IVC तो जो राइट एट्रियम में और या पल्मोनी वेन से आता है, जब लेफ्ट एट्रियम आ जाता है, जब दोनों में कॉन्ट्रैक्शन होता है और कॉन्ट्रैक्शन की जो आवाज़ होती है, एट्रियम की जो वॉल्यूम में जो ब्लड का जो फ्लो गिरता है, तो वो आवाज़ कहलाती है हमारी एट्रियल साउंड। इसको हम लोग बोलते हैं फोर्थ साउंड।